हेलो दोस्तों, हमारे चैनल इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे HP के 100 वायरलेस कीबोर्ड कॉम्बो का मतलब हो गया कि इसमें कीबोर्ड और माउस दोनों ही साथ में मिलती है। टेप निकल जा मेरे भाई, हो गया तेरा ड्यूटी, जगह पे आ गए हो। तो इसके अंदर क्या दिया है भाई जो इस तरह से चिपका के दिया? अच्छा, इनवॉइस दिया है इसने। ओके, क्या गुस्से में इनवॉइस पैक कर दिया क्या? लग तो रहा है इनवॉइस का हालात देख करके। और ये इसका MRP कुछ इस तरीके से है, 600 दिख रहा है भाई, कैमरे में दिख जा। 600। अभी ये कीबोर्ड, यहाँ भी स्टिकर, कितने स्टिकर निकालने पड़ेंगे। ओ निकल जा, नाखून कम पड़ रहे। किसी के पास है तो उधार दे दो भाई। आया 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 आया, आजा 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 आजा। ओ क्या? हाँ, ये खुला। ओके ठीक है, अब ढक्कन खोलो। ये देखो कैसा लग रहा है। बाकी कीबोर्ड जैसा ही लग रहा है। तो ये है USB कीबोर्ड माउस। इसका बेनिफिट है कि किसी भी तरह के डिवाइस में आप लगा सकते हो, मोबाइल, टैबलेट, कंप्यूटर, CCTV कैमरा, और भी कहीं लगता है कीबोर्ड माउस। जहाँ तुम्हें ठीक लगे लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है। और ये कुछ हुआ कीबोर्ड जो कि आप देख पा रहे हो। इस तरह से है हमारा कीबोर्ड। अभी नया है तो ठीक है, अच्छा लग रहा है, मान रहा हूँ। बट TVS चैम्प की बहुत याद आती है, वो भी TVS कीबोर्ड, मतलब TVS से बेहतर कोई कीबोर्ड नहीं मैंने देखा अब तक। बट ले लिया तो ले लिया। इस कीबोर्ड में मुझे एक ही कमी खल रही है, उसको नाइट लाइट बोलते हैं। सारे कीज़ में लाइट जलते हैं। अगर वो चीज़ इसमें लोग इम्प्लीमेंट कर दे, 150 जो महंगा करना है कर दे, वो दे दे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। क्या है कि उससे अंधेरे में भी इंसान काम आसानी से कर सकता है। तो ये कुछ इस तरह से कीबोर्ड दिख रहा है। और ये इसका माउस है, दोनों ही USB है। तो किसी प्रकार की कोई कमी लगे तो कमेंट करना, थोड़ा हम भी देखें कहाँ तक पहुँच सकते हो तुम लोग। और माउस में क्या लिखा हुआ भाई, कौन इतना पढ़ता है? चलो जाने दो, आफ्टर आज के बाद इसकी कोई बात नहीं करने वाला है। देख लेते हैं, कोई लोग खरीदने से पहले एक बार वीडियो देखते हैं। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।